सो हे गाइस, गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, आज की वीडियो काफ़ी मस्त होने वाली है। तो मेरे पीछे बैकग्राउंड में देख के आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि आज की वीडियो में क्या क्या देखने वाले हो आप लोग। तो आज हमारे पास कुछ विंटेज कार है और कुछ मॉडिफाई सुपर कार भी है, जो कि आप लोग देखोगे और पूरा डिटेल से आप लोगों को पता चलेगा। और जिस ओनर की ये गाड़ी है, ये गाड़ी मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो क्लासिक गाड़ी है ना, ये है Astin 6, जो कि प्योर जो ओरिजिनल कॉपी आती है गाड़ी वो है। इसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन नहीं कराया गया है। इसका मॉडल और कितनी पुरानी है और कितनी रेयर है, इसके बारे में बात करेंगे इसी गाड़ी के ओनर से। तो भाई हम मिला देते हैं इस गाड़ी के ओनर से, बंटी भाई। भाई पहले तो हाई कर दो सब लोगों को, जो भी व्यूअर्स है। और भाई एक बार गाड़ी की पूरी डिटेल बता दो, कौन सा मॉडल है और क्या क्या खासियत है इस गाड़ी में, कितनी रेयर है। सर मेरा नाम बंटी है, मैं शहर पटियाला से हूँ। थोड़ा सा लाउड बोलना पड़ेगा। हाँ वही बोलिए। मैं पटियाला से हूँ सर। ये गाड़ी Astin 6 है, 1935 मॉडल है और ये गाड़ी सारी की सारी ओरिजिनल है। इसके अंदर हर पार्ट इसका ओरिजिनल लगा हुआ है और इसकी अमेरिका के क्लब ने 1985 के अंदर इसकी गोल्डन जुबली मनाई थी, जो कि उस कंपनी ने अपना स्टिकर साथ में लगाया हुआ है। और वो ये मेरे से गाड़ी वापस मांग रहे थे, पर मैंने उनको नहीं दी। वो मेरे को इसकी ऑफ़र बहुत कर रहे थे, पर ये मेरा अपना शौक़ है, इसलिए मैंने गाड़ी अपने पास ही रखी है। उन्हें पैसे को अहमियत नहीं दी इसके अंदर। ये गाड़ी मैं आपको स्टार्ट कर दिखाता हूँ। देखिए इसके अंदर सारा कुछ ओरिजिनल है। इसकी स्टार्टिंग आज भी सेल्फ स्टार्ट गाड़ी ओके है, ये बिल्कुल एकदम रनिंग कंडीशन के अंदर है। बिल्कुल ऐसे ही नहीं लग रहा कि इंजन भी स्टार्ट है। तो पाजी ये गाड़ी आपने कितने साल पहले ली थी? ये सर मेरे को हो गए कम से कम 10 साल पुरानी। ओके, तो भाई पाजी ने लिए हुए गाड़ी को 10 साल हो गए। एक्चुअली मैं आप लोगों को बता दूं, पाजी थोड़े कलेक्टर है, जो कि क्लासी या कोई भी चीज़ ऐसी होती है जो पुरानी है। पाजी के पास ऐसी बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, तो पाजी ऐसी चीज़ें कलेक्ट करते रहते हो आप? हाँ नहीं, हाँ मेरे को शौक़ है और गाड़ियों को खास कर वैसे तो मेरा एंटीक का भी बिजनेस है, पर गाड़ियों को कलेक्ट करना मेरा सबसे बड़ा शौक़ है। तो भाई मैं पूरा दिखा दूँ आगे से, अंदर से इंटीरियर भी जो पुराना होता है ऑलरेडी वो जैसे का तैसा ही है, बिल्कुल सारा ओरिजिनल है। वुडन का ये सारा कुछ अंदर से देखिए सारा ओरिजिनल है सारा। और इसका इंजन भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए सर, ये गाड़ी का इंजन सारा का सारा ओरिजिनल है और साथ का है अंदर 6 का 6 सिलेंडर इंजन है पेट्रोल। तो भाजी मेरे को पूछना है, इसकी वैल्यू क्या होगी? अब अगर मार्केट में देखा जाए तो इसकी गाड़ी की वैल्यू क्या होगी? सर इसकी वैल्यू आप नहीं लगा सकते। अच्छा, मतलब इंडिया के अंदर एक ही कार बची है ये आप अपने पास है? मेरे पास है सर। क्या बात कुछ जिसकी किसी भी अमेरिका के क्लब ने गोल्डन जुबली बनाई हो, ये पहली कार है। ओके, ये इसका तो ये गाड़ी इम्पोर्टेड है, मतलब आपने बाहर से मंगाई थी पूरा? हाँ जी हाँ, मैं ये एक रैली के अंदर थी, ये 3 साल लगातार फर्स्ट प्राइज़ लेकर आती रही है कलकत्ता के अंदर। ओके, इसका रिकॉर्ड कभी भी आप जाकर नेट के अंदर इसका नंबर डालकर इसका रिकॉर्ड चेक कर सकते हो, रिकॉर्ड पूरा चेक कर सकते हो आप। सो गाइज, जैसे कि पाजी ने बताया, पूरे इंडिया में एक ही गाड़ी है जो कि पाजी के पास है और विद रिकॉर्ड के साथ है। अगर आप चेक करना चाहें तो इंटरनेट पे चेक भी कर सकते हैं। बेसिकली ये गाड़ी जो मिलती है, आप लोगों ने काफ़ी पंजाबी सॉन्ग्स में देखा होगा, वीडियो में देखा होगा, फिल्म्स के अंदर भी देखा होगा। तो ये वो विंटेज कार है, काफ़ी मस्त चीज़ है। और आई होप मेरे चैनल पे पहली बार ये वीडियो देखी होगा आप लोगों ने। अगर प्लीज़ गाड़ी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि गाड़ी कैसी लगी आप लोगों को। तो भाई 1 लाख रुपये का एक क्वेश्चन पूछना है पाजी से। पाजी मुझे पता है कि ऐसी गाड़ी तो सेल कोई करेगा नहीं, पर फिर भी आपके माइंड में कुछ ऐसा हो कि गाड़ी को सेल करना हो? नहीं सर, मेरे पास कोई 3 साल पहले एक अमेरिका से आए थे जो कलेक्टर थे, तो बोले थे ये गाड़ी मेरे को सेल कर दो, मैं आपको 70 लाख रुपया देता हूँ। ओके, 70 लाख रुपये? हाँ, मैंने उनको मना कर दिया, भाई 70 लाख रुपए में ये गाड़ी मैं नहीं दूंगा, आप 1 करोड़ भी दो तब भी नहीं मैं ये गाड़ी दूंगा। तो इस गाड़ी के ही से मेरी पहचान है। बिल्कुल। तो भाई आप लोगों को पता होगा, पाजी बिल्कुल कलेक्टर है, तो गाड़ियाँ पाजी सेल नहीं करते हैं। पाजी के पास काफ़ी विंटेज गाड़ियाँ हैं, तो ये शौक़ के लिए रखी हुई है। और हाँ, रखनी भी चाहिए शौक़ के लिए, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है जो गैराज में काफ़ी सालों तक आपके घर की और गैराज की शान बढ़ाने वाली है। तो पाजी पहले तो थैंक यू आपको कि इतनी अच्छी कार मेरे चैनल पे दिखाने के लिए, दिल से शुक्रिया।
और गाइज़ अगर वीडियो पसंद आ जाए प्लीज़ लाइक जरूर करना, और चैनल पे अगर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि बहुत ही मस्त जो मेरे पीछे गाड़ियाँ खड़ी है मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय।